अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लाइफको का पैनल फोर लूप। ये लाइफको का पैनल है, मॉडल है LF6100A 4 लूप, 4 लूप का ये पैनल है। आज हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। इसकी फुल ट्रेनिंग मैं आपको दूंगा कि इसको कैसे डिवाइसेस को एलोकेट किया जाता है, डिवाइसेस को कैसे रजिस्टर किया जाता है और डिवाइसेस को कैसे ऑपरेट किया जाता है। पहले हम अंदर से बात करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये जो है ये लूप 1 है, लूप 1 आउट, लूप 1 इन, लूप 2 आउट है और लूप 2 इन है। और यहाँ पे है लूप 3 और ये लूप 4 है। और ये आप देख सकते हैं ये है लूप कार्ड। और इसके साथ दो बैटरीज़ अटैच की गई हैं जो हैं 12 वोल्ट 2.1 एम्पियर आवर की। और इसको ऑन करने का क्या तरीका है, ये दो बटन लगे हुए हैं इसको, मेन पावर का और बैकअप पावर का। आप इन दोनों को ऊपर करेंगे और ये पैनल ऑन हो जाएगा। ये सिस्टम है, इसका डिस्प्ले है। अभी हम इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के लिए हम इसको पहले पासवर्ड लगाएंगे। मैं इसको पासवर्ड लगाता हूँ। ये मेन्यू पे गए, ये देखें प्लीज़ इंटर सुपरवाइजरी पासवर्ड। अब मैं इस पे पासवर्ड डालूँगा 8 6 7 5 0। पासवर्ड लगाने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह के फंक्शन आ जाएंगे, जिसमें सबसे पहले नंबर पे है डिस्प्ले डिसेबल सेटिंग है, सेकंड पे है हिस्ट्री रिकॉर्ड, थर्ड पे है टाइम सेटिंग और फोर्थ पे है टेस्ट फंक्शन। अगर आप कमीशनिंग टूल में जाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, 4 नंबर फंक्शन आप सिलेक्ट करेंगे। 4 नंबर जब हम फंक्शन पे सिलेक्ट करेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा, टाइम, रजिस्टर्ड, ब्राउज़, लोकेशन, प्रोग्राम, सिस्टम, सेटिंग, एक्सचेंज, कस्टमाइज़ और एग्ज़िट। हमने अगर डिवाइस को एलोकेट करना है या रजिस्टर करना है, मतलब 1 बाय 1 डिवाइसेस को अगर हमने एलोकेट करना है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम जाएंगे रजिस्टर पे, सेकंड नंबर पे जाके रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने का क्या तरीका है, हम जाएंगे, इसमें देखें पास डिवाइस ऑप्शन आ रहा है, अदर डिवाइस आ रहा है और रिटर्न का ऑप्शन आ रहा है। आपने क्या करना है, 1 का करेंगे ऑप्शन सेलेक्ट और ये अब 1 बाय 1 डिवाइसेस रजिस्टर्ड होना स्टार्ट हो जाएंगी। अच्छा, डिवाइसेस को रजिस्टर करने के लिए मैं आपको बताऊंगा कि डिवाइस को 1 बाय 1 कैसे रजिस्टर किया जाता है। जब तक आप डिवाइस को 1 बाय 1 रजिस्टर नहीं करेंगे तब तक पैनल आपका एलोकेट नहीं करेगा, मतलब कि पैनल जो है वो आपका ऑटो डिटेक्ट नहीं करेगा जब तक आप 1 बाय 1 डिवाइसेस पे जाके डिवाइसेस को रजिस्टर नहीं करेंगे। रजिस्टर करने का क्या तरीका है, हमारे पास एक टूल आता है प्रोग्रामिंग टूल, उसके थ्रू हम 1 बाय 1 डिवाइसेस को रजिस्टर करते हैं। मतलब कि 1 नंबर है उस पर 1 डालते हैं, सेकंड है सेकंड डालेंगे, थर्ड है थर्ड डालेंगे, तब जाके हमारा जो सिस्टम है, जो हमारी डिवाइसेस हैं वो रजिस्टर्ड हो जाएंगी। उसके बाद फिर पैनल ऑटो डिटेक्ट कर लेगा। अभी ये डिवाइसेस रजिस्टर कर रहा है, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि लूप 1 में कितनी डिवाइसेस उठाई हैं, लूप 2 में कितनी हैं, लूप 3 और लूप 4 में। क्योंकि हमने फ़िलहाल सारी डिवाइसेस को एड्रेस नहीं दिया। एड्रेस से मुराद ये है कि रजिस्टर नहीं किया हुआ, तो जितना हमने डिवाइसेस को रजिस्टर किया होगा वही पैनल पिक करेगा। अब ये 3 नंबर पे जाके ब्राउज़ पे जब हम जाएंगे तो ये देख सकते हैं ये 41 लूप 1 में 41 डिवाइसेस सिस्टम ने उठा ली हैं, क्योंकि हमने अभी तक 41 डिवाइसेस ही रजिस्टर की थी प्रोग्रामर के थ्रू, तो इसलिए सिस्टम ने अभी तक 41 डिवाइसेस ही उठाई हैं।